नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज कुमार स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube चैनल हाउ टू टेक्निकल में। दोस्तों आज हम बनाएंगे इस सर्किट को, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस सर्किट को बनाने के लिए हमें इन कंपोनेंट की आवश्यकता होगी। सबसे पहले हम ब्रेडबोर्ड पर पुश बटन को माउंट करेंगे। एक पॉइंट को ब्रेडबोर्ड की पॉजिटिव लाइन के साथ कनेक्ट करेंगे। $56K की रेजिस्टेंस के एक पॉइंट को स्विच के साथ कनेक्ट करेंगे। 20 माइक्रोफैरेड कैपेसिटर के 40 पॉइंट को 56K की रेजिस्टेंस के साथ कनेक्ट करेंगे और दूसरे पॉइंट को ब्रेडबोर्ड की नेगेटिव लाइन के साथ कनेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पर दो 10 माइक्रोफैरेड के कैपेसिटर का यूज कर रहा हूँ। DC 547 ट्रांजिस्टर को ब्रेडबोर्ड पर माउंट करेंगे। K की रेजिस्टेंस को ट्रांजिस्टर के बेस और 56K की रेजिस्टेंस के साथ कनेक्ट करेंगे। (1015) ट्रांजिस्टर को ब्रेडबोर्ड पर माउंट करेंगे। इसके एमीटर को ब्रेडबोर्ड की पॉजिटिव लाइन के साथ कनेक्ट करेंगे। DC 547 के कलेक्टर और 1015 के बेस को आपस में कनेक्ट करेंगे। 1 मेगा ओम की रेजिस्टेंस को DC 547 के बेस और 1015 के कलेक्टर के साथ कनेक्ट करेंगे। 0.01 माइक्रोफैरेड के कैपेसिटर को DC 547 के बेस और 1015 के कलेक्टर के साथ कनेक्ट करेंगे। (560 ओम की रेजिस्टेंस को DC 547 के एमीटर और ब्रेडबोर्ड की नेगेटिव लाइन के साथ कनेक्ट करेंगे। अब हम स्पीकर को 1015 के कलेक्टर और ब्रेडबोर्ड की नेगेटिव लाइन के बीच में कनेक्ट करेंगे। अब हम इस सर्किट को 3.7 वोल्ट की बैटरी के साथ कनेक्ट करेंगे और पुश बटन को पुश करेंगे। दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।